वेलकम टू माय चैनल फाइन इन मिनट्स। आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ बुखार के बारे में। डर गए ना? क्योंकि आज ज़माना ही ऐसा है, माहौल ही ऐसा चल रहा है कि बुखार के नाम से लोग डर जाते हैं। एक्चुअली जब सर्दी खांसी होती है, जब सर्दी नॉर्मली होती है तो क्या होता है, सर्दी खांसी बुखार ये तीनों एक साथ आते हैं। पहले लोग डरते नहीं थे, लेकिन आजकल ज़रा सा बुखार आता है ना, लोग पैनिक हो जाते हैं। तो पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो सर्दी खांसी से आने वाला बुखार है ना, उसका मैं आपको ऐसा उपाय बताऊंगी ना, एक छोटा सा काढ़ा है जिसको पीकर आप अपने बुखार को चुटकियों में भगा देंगे। 7 पत्ते तुलसी लेने हैं, 7 पत्ते तुलसी के लेने हैं और 5 लौंग लेनी है। इसको 1 गिलास पानी में उबालना है और जब पत्ते और लौंग डालेंगे ना, उनके टुकड़े कर लीजिए, तोड़ के डाल दीजिए। जब पानी आधा रह जाए यानी काढ़ा बन जाए तो गैस बंद कर दीजिए और इसको छानकर थोड़ा सा सेंधा नमक डालकर गरम गरम चाय की तरह पी लीजिए। और पीने के बाद आप ब्लैंकेट ओढ़ के सो जाइए जब तक पसीना नहीं आता है। आपका एक बार पसीना आ गया, बुखार उतर जाएगा। और इस काढ़े को आपको दिन में 2 बार 2 से 3 दिन पीना है। आपका बुखार हमेशा हमेशा के लिए गायब हो जाएगा। समझ रहे हो ना, ये सर्दी वाला बुखार। और घबराना मत, इसे ट्राई ज़रूर करना। अगर मेरा वीडियो पसंद आए इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर ज़रूर कीजिए क्योंकि ज़रूरत है ना। और मेरे कमेंट बॉक्स में जाके अपने एक्सपीरियंस बता दीजिए। ऑल्सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड गेट फाइन मिनट्स।